बस हो जाएगा। चलो आगे से उठा के रखना, इधर यहाँ रख देना मेरा भाई, आगे उठा देना, नहीं तो यहाँ फंसेगी। हल्के हल्के जैसे घुमाते ना जैसे सब कुछ दिखता है, ये ना आवाज लगाना पड़ेगा। नहीं पकड़ो, नहीं ज़्यादा उठा मत, ये पकड़ो। पहले ऊपर उठाओ भाई, बस बस बस, पूरा। हाँ ज़्यादा क्यों पा रहे हो? नहीं, कोई नहीं करने के डाउन, धीमे धीमे आगे, धीमे इधर देखो, इधर देखो, आगे को दूसरी साइड। हाँ धीमे धीमे, रुको और रुको, यहाँ से रेस मार, बाहर निकालना पापा, रोलर चढ़ानी ना चढ़ा। हल्के चलाना, भगाना नहीं, ये चोट लग जाएगी तब। चलो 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 देखो, धीमे धीमे, हाँ इसके ऊपर यहाँ से रोलर के ऊपर रखो जाओ। यहाँ से पाके ना इसके ऊपर आओ भाई, मारा नाल चलो चलो चलो। पकड़ के रखनी पड़ेगी आज तक अभी। खचो खचो, मछली होगी। हाँ बढ़िया। ए छोटुआ इधर आजा, लगवा दे। हाँ काम करवा दे थोड़ा। ला ला पीछे रखो, फंसेगी। रखा देगा उसी पर, उसी होगी इसी। चलो आगे से उठा दो, आती है यार, ऐसे इसको रखो इसके ऊपर रखो, रखो खचो आगे खचो। आगे से उठाओ, आगे से है। चलो आगे करो, आगे आगे। चल बबुआ, थोड़ा थोड़ा चल आराम से, खींचो आगे, खींचो ना, खींचो तभी दिखेगा। चलो